अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अशरफ महमूद हियर। सोशल मीडिया पे और ओपीडीज में अक्सर वालिदैन हमसे सवाल ये कर रहे होते हैं कि डॉक्टर साहब मेरे बच्चे को खांसी का मसला है, उसको 3 हफ्ते हो गए, 4 हफ्ते हो गए, लेकिन उसकी खांसी ठीक नहीं हो रही। इस सूरत में इसकी वजह क्या हो सकती है और हमें इसका हल कैसे करना है। तो इस वीडियो के अंदर हम देखेंगे कि अगर बच्चे के अंदर लंबी या पुरानी खांसी है तो उसकी वजूहत क्या होती हैं और हर वजह की इलामात क्या होती हैं, ताकि आपके लिए भी इसकी तशखीस करना और मुतल्लिका डॉक्टर के पास जाना आसान हो जाए। लंबी खांसी की वजूहत की बात करें, उसमें सबसे अहम वजह होती है इन्फेक्शन यानी नमूनिया का मसला। बच्चे को नमूनिया हुआ जिसके दौरान बच्चे को बहुत तेज़ बुखार था, बच्चे की सांस की रफ्तार तेज़ थी, आप बच्चे को डॉक्टर के पास ले गए, डॉक्टर ने एंटीबायोटिक लगाई, बुखार और सांस की रफ्तार तो ठीक होगी लेकिन उसकी खांसी ठीक नहीं हो रही। तो ये कंडीशन जो है सबसे कॉमन होती है। इसमें होता क्या है कि जब बच्चे को कोई भी नमूनिया होता है तो उसकी जो फेफड़ों की नालियाँ हैं वहाँ पे डैमेज हो जाता है। इस डैमेज को ठीक होने में डेफिनेटली टाइम लगता है और इस टाइम के दौरान बच्चे को खांसी आती रहती है। अगर तो आपके बच्चे की सांस की रफ्तार ठीक है, उसको बुखार नहीं हो रहा, सिर्फ खुश्क खांसी हो रही है, तो ये उस नमूनिया की वजह से है। इसमें कोई परेशानी की बात नहीं होती, बच्चे को भाप दिलवाई जाती है और जो नॉर्मल उसके सिरप होते हैं खांसी के वो दिए जाते हैं। अब हम दूसरी कंडीशन की बात करें तो वो जो बच्चों में खांसी की वजह बन सकती है वो है छाती की एलर्जी या दमे के मसले। छाती या की एलर्जी या दमे के मसले की अहम इलामत क्या हैं कि बच्चे में जब ये मसला होगा तो उसकी चेस्ट में टाइटनेस होगी, उसकी चेस्ट के अंदर से सीटियों की आवाज़ें आएंगी जिसको हम वीज कहते हैं। बच्चे में सिर्फ छाती की एलर्जी नहीं होगी बल्कि उसके जो है नाक की एलर्जी होगी और आंखों की एलर्जी होगी। मतलब उसको छींकें आएंगी, उसकी आंखों से पानी आएगा। बच्चे में फैमिली हिस्ट्री होगी कि बच्चे के माँ बहन भाई चाचा फप्पू किसी और के अंदर भी एलर्जी की इलामत होंगी। बच्चे के अंदर सीजनल वेरिएशन आएंगी इलामत की, कि जब गंदम की कटाई का मौसम आएगा, जब बाहर का मौसम आएगा तो उसकी इलामत बढ़ जाएंगी। बच्चे को खांसी के साथ बुखार नहीं होगा। तो इस सूरत में जो सारी इलामतें हैं बच्चे की छाती की एलर्जी की तरफ जाती हैं। तीसरी अहम वजह बच्चों में टीबी का मसला है। हमारे जैसे इलाकों में, हमारे जैसे मुल्कों के अंदर टीबी बहुत कॉमन है, तो उस सूरत में टीबी का मसला भी लंबी खांसी की वजह बन सकता है। टीबी की अहम इलामत में बच्चे के अंदर वजन का कम होना, बच्चे के अंदर भूख का ना होना, बच्चे के अंदर बुखार का होना और ख़ास तौर पर बच्चे का जो बुखार होता है वो शाम के टाइम आना, बच्चे को ठंडे पसीने आना। तो अगर बच्चे में लंबी खांसी और साथ ही इलामत हैं तो बच्चे को टीबी का मसला हो सकता है। लंबी खांसी की एक और अहम वजह काली खांसी जिसको हम पर्टुसिस कहते हैं वो भी हो सकती है। ऐसे बच्चों के अंदर खांसी की एक खास पैटर्न होता है जिसको हम हुपिंग कफ कहते हैं। ठीक है, हुपिंग कफ क्या होती है कि बच्चा खांसेगा, जोर से खांसेगा, इतना जोर से खांसेगा कि खांसते खांसते निढाल हो जाएगा और लंबा सा सांस खींचेगा। ठीक है, और फिर इस तरह ये दिन में बार बार उसको खांसी के दौरे पड़ते हैं। इस कंडीशन को हम कहते हैं हुपिंग कफ। इस खांसी के दौरे के दौरान बच्चा नीला काला हो जाता है और फिर ये दौरे की शक्ल में होती है, मुसलसल नहीं होती। तो इस सूरत में भी आपने बच्चे को डॉक्टर को जरूर चेक कराना है। पुरानी खांसी की अगर और अहम वजूह देखें तो उसमें छोटे बच्चों के अंदर एक कंडीशन होती है जिसको हम ट्रेकियोमलेशिया कहते हैं या लिंजियोमलेशिया कहते हैं। उसमें पैदाइशी तौर पर बच्चे की सांस की जो नाली होती है ये बहुत सॉफ्ट होती है। सॉफ्ट होने की वजह से बच्चा जब सांस लेता है तो ये कोलैप्स हो जाती है, बंद हो जाती है। विद उम्र टाइम ये चीज़ बेहतर हो जाती है। इसकी अहम इलामत ये होती है कि बच्चा जब सांस लेता है तो उसकी सांस की आवाज़ें आती हैं, खराटे आते हैं। सो ये कंडीशन भी बच्चों की उम्र के साथ ये ठीक हो जाती है और उसमें इतनी परेशानी की बात नहीं होती। छोटे बच्चे दूध निकालते हैं, इस दूध निकालने के अमल को हम गर्ड कहते हैं। जब बच्चा दूध बाहर निकाल रहा होता है, थोड़ा बहुत दूध उसके फेफड़े के अंदर भी चला जाता है, तो ऐसे बच्चों में जो बहुत ज़्यादा दूध निकालते हैं तो उसके अंदर भी लंबी खांसी हो सकती है। तो उस वक्त में डेफिनेटली बच्चे के इस गर्ड का या जो रिफ्लक्स हो रहा है दूध का, उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। बच्चों में खांसी की अगर हम दूसरी वजूहत देखें तो फॉरेन बॉडी यानी बच्चा, छोटे बच्चे खासतौर पर बाज़ औक़ात कोई चीज़ खाते हैं तो वो फेफड़े में चल जाती है, उनकी माँ बाप को पता भी नहीं चल पाता। छोटी सी चीज़ होती है, वो छोटी सी सांस नली को बंद करती है। उसमें बहुत बड़ा बच्चे को मसला तो नहीं होता, लेकिन डेफिनेटली जब वो चीज़ छांसी छाती के जो खांस हमारे फेफड़ों के रस्तों को जब इरिटेट करती है तो मुसलसल बच्चे को खांसी होती है। इन्वायरमेंटल फैक्टर भी बच्चे में लंबी खांसी करवा सकते हैं। मिसाल के तौर पर हमारे जैसे मुल्कों के अंदर चूंकि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है और आप जैसे कि लाहौर या किसी ऐसे बड़े शहर में रह रहे हैं और स्मोक का सीज़न हो, तो उसमें भी डेफिनेटली जो लोग सेंसिटिव हैं उनके अंदर लंबी खांसी रह सकती है और लंबी खांसी चल भी सकती है। पैसिव स्मोकिंग, अगर आप घर के अंदर स्मोकिंग हो रही है, कोई स्मोकर है और बच्चा भी उसी कमरे के अंदर रह रहा है तो बच्चों को खांसी हो सकती है। तो पैसिव स्मोकिंग भी लंबी खांसी की वजह बन सकता है। एडिनाइड्स या टॉन्सिल्स का मसला, बच्चे जिनके अंदर टॉन्सिल्स होते हैं या एडिनाइड्स होते हैं
तो वो भी लंबी खांसी की वजह एक बन सकते हैं। ऐसे बच्चों के अंदर बार बार गला खराब होता है, या एडिनाइड्स के बच्चों के अंदर जो है वो जब सोते हैं तो मुंह खोलकर सोते हैं और नाक से सांस लेना मुश्किल होता है, तो खराटे मार के सोते हैं। सो ये भी एक बड़ी वजह हो सकती है। जब किसी बच्चे के अंदर हमें सारी वजूहत देखें और इसमें से कोई भी वजह नहीं मिल रही, तो उसके अंदर जो एक वजह इंपॉर्टेंट होती है, इसको हम कहते हैं हैबिचुअल कफ या साइकोजेनिक कफ, यानी बच्चों के अंदर नफसियाती वजह से भी खांसी हो सकती है और वो भी लंबी चल सकती है। तो बेसिकली ये डिफरेंट वजूहत हैं जो बच्चे के अंदर लंबी खांसी की वजह बन सकते हैं। आपने अपने बच्चे के अंदर देखना है कि इसमें किस बीमारी की कौन सी लामत आ रही है, और इसके अकॉर्डिंगली फिर आपने डॉक्टर को चेक करवाना है, तो आपका मसला हल हो जाएगा। थैंक यू।